दोस्तों ये 3 लीटर का पानी का ड्रिंकर आपको अपने कबूतरों के लिए कोई पानी का ड्रिंकर चाहिए तो दिए गए नंबर पे सिर्फ व्हाट्सअप मैसेज करें। डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया, इंडिया से आप बाहर भी होंगे हम आपके पास भेज देंगे। और आप देख सकते हो मेरे पास अभी आपको मिल जाएंगे कबूतर उड़ाने की, बीमारी की, हर एक चीज़ दोस्तों आपको मिल जाएंगी। तो दिए गए नंबर पर सिर्फ व्हाट्सअप मैसेज करें और हमसे कॉन्टेक्ट करें। ये 3 लीटर का पानी का ड्रिंकर है और इस तरीके से पार्सल पैक होता है भाई। देख लो अभी मैंने 3 पार्सल जस्ट पैक करा हूँ। तो नंबर पर कॉन्टेक्ट करो भाई हमसे।